क्या आपने कभी सोचा है कि एयरप्लेन के टॉयलेट की गंदगी कहाँ जाती है? एयरप्लेन के टॉयलेट वेस्ट को फ्लश करने के बाद क्या होता है? जब आप फ्लश करते हैं, तो ये वेस्ट वैक्यूम सिस्टम से खींचा जाता है। वैक्यूम सिस्टम इसे एयरप्लेन के रियर में स्थित टैंक में जमा करता है। फ्लाइट के लैंडिंग के बाद टैंक को खास ट्रक से खाली किया जाता है। टैंक की गंदगी को सफाई के लिए खास ट्रीटमेंट प्लांट्स में ले जाया जाता है। इसी तरह से एयरप्लेन के टॉयलेट की गंदगी सेफ तरीके से मैनेज होती है।